thank you for your patience in waiting for the lot of us. I hope you've been having a good morning. So let's get started with what we're here to do. And that is, we're here to meet the entire cast of Mahabharata. ये कहानी दोस्ती की, ये कहानी प्यार की, ये कहानी किस्मतों के इश्क की तकरार सी, जो फरिश्तों से हुई हो, पाक है उस भूल सी, इसमें दर्द की खुशबू है, ये कहानी फूल सी। आदाब, हम रजिया, भोपाल की बहू बेगम, आज आप सबको हमारी नवाबी परिवार से मिलवाना चाहते हैं। With our friends? Yes, definitely. सबसे पहले आदाब अर्ज है, शो का जो माहौल है उसके हिसाब से मैं बात करूंगा आप लोगों के साथ में। Few things that needs to be introduced before we get on to the show. जब हम लोगों ने बहू बेगम की शुरुआत की थी, दो नाम थे, एक्चुअली तीन नाम थे जो सबसे पहले लिखे गए थे। नाम था अजान। अजान के लिए सबसे पहला नाम जो अजान के सामने लिखा गया था वो था अर्जुन तनेजा। लाइक फ्रॉम द डे वी डिसाइडेड द कॉन्सेप्ट, अर्जुन वाज देयर, देन समीक्षा और मैं पिछले तीन सालों से ट्राई कर रहे हैं साथ में काम करने के लिए, बट वी डिडंट गेट द अपॉर्चुनिटी, बट देन हियर वी गॉट इट। एंड द मोस्ट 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 कोइंसिडेंटल, आई कैन कॉल इट अ गुड कोइंसिडेंस इन फैक्ट, रजिया के लिए बहुत सारे नामों के ऊपर चर्चा हो रही थी and I happened to speak to ma'am and it was in exactly 3 minutes that she agreed to play Razia. So thank you so much ma'am for agreeing to do that. Then we had a very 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 important casting for our show, which is the soul of the show, which is Razia's counterpart and the most lovable character, that is Supriya ma'am. And again with Supriya ma'am, ek baar ki conversation mein we had her with us on the show, and a friend for 9 years now. I can call it a friend for 9 years. We did our show together. He was the main guy in our show. He had been holding the show for almost good 9 years, and we had a good run. And when I approached him for this character, he was readily there. Then for Khalid, we were looking for a guy who should not look evil, who should be good looking, who should have a charm of his own and yet an amount of innocence on his face. For that, we had Rehan. Thank you so much, Rehan. You're missing the most important one. I'll tell you, I'm not missing her. So, while we had all our characters in mind, there was this one casting which was extremely critical. Okay, the one which should have class and which should have a lot of elegance. And then we did audition around 80 girls. Okay, we did audition around 80 girls for that character, and then finally we had our Shaina. Shaina, thank you so much. And all our dates were being changed. We were all waiting indefinitely to find our Shaina. Yes. And you can see why. This one was definitely worth the wait. Yes, thank you so much. Thank God. Yes. After 80 auditions, we found her, and my leading lady, the lady who designs all my show, she came running to me, Ichha over there, and she said, we have found our Shaina. So Ichha and Prateek, my director is also Prateek, both of them were 100% sure when we checked her out. Then we took her to Swati and Monica, and both of them and Sakshi over there, they were 100% convinced that this is our Shaina. मैंने कुछ नहीं किया है, that is done by these three people who have made, actually four, the fourth one is not here, but the three of them are here, जिन्होंने उसे इतनी खूबसूरती से दिखाया है, Ichha, who is the production designer and creative director. And you know, when you watch the show, you will see just what he means, because our sets are beautiful. I have to say, having worked in this industry for these many years, I've seen a lot of impressive sets, but what Ichha has done with this one is really astounding. Thank you. बहुत अच्छा सेट, बहुत अच्छे कपड़े, बट अगर उन्हें खूबसूरती से नहीं दिखाया जा सके तो सब बेकार है। उस खूबसूरती से दिखाने का काम किया है मंगेश दादा ने, उस आर डीओपी एस एमटोग्राफर। अच्छी कहानी को अच्छी तरह से प्रेजेंट करना बहुत जरूरी होता है, और हर एक छोटे छोटे न्यूआंस, हर एक छोटी छोटी
डिटेलिंग को, बारीकियों को, परफॉर्मेंसेस में जो एक अपनापन हो, जब आपको बुरा लगे, आपको अच्छा लगे, वो हर इमोशन को पूरी सच्चाई, पूरी शिद्दत के साथ स्क्रीन पे लाने का काम किया है प्रतीक ने। प्रतीक का मैं एंड ऑल दिस थिंग्स कम्स विद अ कॉस्ट। हर चीज के पीछे एक बहुत ही बड़ा कॉस्ट होता है टू मैनेज अ टीम लाइक दिस, टू पुट एवरीथिंग टुगेदर, to get everything right, to ensure what we have conceived is presented the way we wanted to do it. The one that work is done by Parth, the associate producer, he has handled the entire project. जी ये एक नवाबी फैमिली का स्टोरी है। बहू बेगम जो कि सिमोन मैम है एंड उसकी उनकी फैमिली की पूरी कहानी है। इट्स एक्चुअली लव ट्राइंगल। कैसे एक लड़का, उसकी दोस्त और उसकी गर्लफ्रेंड एक शादी में जुड़ जाते हैं, कैसे जुड़ जाते हैं वो आप लोग देखना। बट इट्स ऑल वेरी सर्कमस्टेंशियल and yeah, I hope you guys like it. We have a beautiful cast, a beautiful story and some beautiful girls, so please watch it. Okay, so film ki agar is serial baat show ki baat kare, iska naam jo hai bahut unique hai, Bahu aur Begum. To kya ye ek mom ki choice, ek aapki choice wala? No, it's Bahu Begum. Bahu Begum ek hi insaan hai jo Simon ji hai, jo Bhopal ki Bahu Begum, raniyon ko jo kaha jata hai in I think Muslims, इस कास्ट में, इस रिलीजन में दे कॉल इट बहू बेगम। फिल्म भी है रजिया, सो वो प्ले करेंगी हमारी सिमोन मैम। सो इट्स ऑन हर एंड इट विल बी बहू बेगम बाय, बिकॉज आफ्टर हर इट विल बी पास्ड ऑन टू जो भी हैं, जो आगे आप स्टोरी में देखने जाएंगे। सो कौन बनेगी बहू बेगम इज द होल कॉन्सेप्ट। जी मेरे किरदार का नाम अजान है, वो भोपाल के होने वाले नवाब हैं एंड अपनी अम्मी के लाडले हैं और अच्छे इंसान हैं। बहुत ही कभी भी गुस्सा आ जाता है उनको, एक वायलेंट स्ट्रीक है। बट लंदन से पढ़ के आए हैं, अपनी गर्लफ्रेंड के साथ आए हैं, ये उनकी बेस्ट फ्रेंड है बचपन से। तो एक बहुत ही रॉयल फैमिली है एंड किरदार कैसे आगे चेंज हो जाता है, थोड़ा फंस जाता है, वो आप लोग देखना। But fun, because it's challenging, because I have to have so many colors in me in every scene ki wo ek jaisa ek hota hai ki your clothes also. Sorry, bad joke. Ek jaisa, exactly, wo media ne record kiya hai. So ek jaisa jo aap lehze mein baat karte hai to wo ek routine ban jata hai, whereas Noor doesn't have a routine, she will always have a different flavor, different tempo. एंड मैं बात कर रही हूँ, एक मिनट सुन ले, नहीं तो फिर ऐसा टेम्पो रहेगा। इट्स गोना बी फन, बिकॉज़ आई कैन डू व्हाटएवर द आई वांट टू डू। टेल मी व्हाट टू डू। अच्छी एक बुरी चीज बता दे दोनों एक दूसरे। सब अच्छा यार, अभी मैं तो बहुत अच्छी हूँ। इसका ये है कि बहुत गुस्सा हो जाता है, फिर शांत हो जाता है, तो ही इज जस्ट लाइक, नहीं बुरी चीज नहीं, नहीं बतानी, बता दे। फैंस को ये कहना चाहेंगे यार, प्लीज़ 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 ये शो देखिए। आप लोगों ने यू गिवन अस सो मच लव, सो मच रिस्पेक्ट एंड सो मच एडमिरेशन। प्लीज़ दिस इज़ अ न्यू शो, इट्स अ न्यू बिगनिंग फॉर बोथ ऑफ अस, सो आई रियली होप यू गाइज लाइक इट एंड वॉच इट। 15 जुलाई 9:30 PM मंडे टू फ्राइडे ऑन कलर्स एंड एनी टाइम ऑन वूट। थैंक यू। जिसका नाम है बहू बेगम। बताइए कुछ इसके बारे में, किस तरीके की नजर आ, ये स्टोरी है एक रॉयल फैमिली की भोपाल की, जिसका नाम है बहू बेगम, है ना। और इस स्टोरी में तीन लोग हैं, मेजर जो लोग हैं उनका नाम है अजान, नूर और शायरा। सो ये दोस्ती, मोहब्बत और प्यार की स्टोरी है। बेसिकली दोस्ती और मोहब्बत की स्टोरी है, वो कैसे बनती है, कैसे टूटती है, उसमें मेरा कितना हाथ होता है, वो सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। वो डिफरेंट डिफरेंट शेड मिलेंगे देखने में इसमें। नेगेटिव नेगेटिव, मैं अभी इस शो में दो ही लड़के हैं यार, मतलब है ना, तीसरा मेरा बेटा बना है, वो थोड़ा सा पागल है। तो इस शो में दो ही लड़के हैं, एक अजान है और एक असगर है। तो डिफरेंट जॉनर है मेरे लिए, एक चैलेंजिंग रोल है। पहली बात तो ये है कि मैं पहली बार टीवी में, अपनी इंटायर लाइफ में, टीवी इंटायर लाइफ में
एक मुस्लिम शो कर रहा हूँ जिसका नाम है बहू बेगम. सो मेरे लिए बहुत खुशी की बात है. दूसरी चीज़ जो सबसे मैंने अभी तक किसी से शेयर भी नहीं की है तो ये है कि जो मेरी वाइफ बनी है उनका नाम है सुरैया. तो मेरी रियल मामा उनका नाम भी सुरैया है ना. तो बहुत एक मतलब होता है बॉन्डिंग वाली बात. तो जब मैं बोलता हूँ तो मुझे अपनी माँ याद आती है. अभी समझ नहीं पाता हूँ कि बीवी बोल के उसको बोलूँ या माँ समझ के बोलूँ उसको. तो वो एक चीज़ है उसका. मेरी मॉम का नाम भी सुरैया परवीन है और उनका नाम है सुरैया बेगम. तो वो बहुत अच्छा लगता है मुझे, है ना. और मुस्लिम शो है और करने में बड़ा मज़ा आ रहा है कि पहली बार एक मुस्लिम शो कर रहा हूँ. बहुत सारी चीज़ें मुझे एडवांटेज मिल गई हैं कि रिलेशन, इमोशंस, मोहब्बत और मुस्लिम फैमिलीज़ में कैसे कैसे होता है. बहुत सारी चीज़ें हैं जो सेट पे ऐसे होती हैं कि यार ऐसे मत. तो मैं बोल देता हूँ कि भाई ऐसे नहीं होता मुस्लिम फैमिली में. सो बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती, कितनी सारी चीज़ें हैं. तो अभी करूँगा तो पता चलेगा. ओके, मुझे बहुत अच्छा लगा. और मैं जब पहली बार ही प्रतीक जो इसके प्रोड्यूसर हैं उनसे मिली थी तो उन्होंने जिस तरीके से मुझे कहानी समझाई थी और ये कैरेक्टर बताया था तो मैं उन्हें ना नहीं कह पाई क्योंकि इतना खूबसूरत है ये कैरेक्टर. और मैं हाँ कह दिया और मुझे लगता है मैंने अच्छा किया कि हाँ कह दिया क्योंकि मैं इसकी पार्ट बन गई. एंड आई रियली हैड अ गुड टाइम. मुझे बहुत अच्छा लगा यास्मीन प्ले करके. वो किसी का किरदार के बारे में कुछ बताइए, क्या किरदार है, किस तरह के किरदार में अपना जाना है. वैसे मुझे ऐसा लगता है कि माँ का किरदार हमेशा सेम ही होता है क्योंकि माँ जो होती है वो रिलीजन में बटी नहीं होती. तो चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख ईसाई, माँ तो माँ है. चाहे उसका नाम यास्मीन हो तो फिर सरला हो या बंगाली लावणी हो, वो रहती है एक ही जैसी है. हाँ, ज़रूर उसके कैरेक्टराइजेशन में हल्का हल्का फ़र्क रहता है. तो जहाँ मैंने पहले जो कैरेक्टर्स किए वो थोड़े हाइपर थे, थोड़े जल्दी बोलते थे, यास्मीन थोड़ी संभली हुई, थोड़ी सब्ड्यूड है लेकिन फिर भी उसका प्यार उतना ही स्ट्रॉन्ग है. हाँ, उसकी झोली अब थोड़ी बड़ी हो गई है. उसने अपनी नूर के साथ साथ अजान और शायरा को भी उसमें समा लिया है. लेकिन वो सिमिलर चीज़ बहू बेगम की भी, मतलब उन्होंने अगर अजान को इतना प्यार किया तो वो नूर को भी उतना ही प्यार करती है और शायरा को भी बाद में वैसे ही एक्सेप्ट कर लेती है. तो बहुत सारा प्यार है शो में. और जितने भी लोग घात लगा के बैठे हैं, जो नेगेटिव्स होते हैं हमारे शोज़ के, तो उनको थोड़ा हार्ड टाइम मिलेगा बिकॉज इतना प्यार जब होता है और दोस्ती होती है क्योंकि बहू बेगम और यास्मीन भी बचपन के दोस्त हैं और वैसे ही अजान और नूर हैं. तो कैसे दोस्ती, निकाह और मोहब्बत आपस में कई बार उलझ जाती है और फिर उसकी उलझन की गांठें दूर करने के लिए किस तरीके से कहानी अपने आप को एक एक पन्ना खोलेगी, वही कहानी है वो. ओके, मैम, इसी के साथ. एज एन एक्टर कुछ नहीं, मुझे उर्दू सीखनी पड़ी थोड़ी बहुत क्योंकि मेरी हिंदी भी ऐसी ऐसी है. आई वोंट लाई, आई एम वर्किंग ऑन इट. एंड प्लस शायरा का रहन सहन जो है, जैसे वो बात करती है, जैसे वो एक सिचुएशन हैंडल करती है, तो ये सब थोड़ा थोड़ा आई नीड टू लर्न एंड आई एम लर्निंग एंड बस चल रहा है. मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि सबको ऐसा अपॉर्चुनिटी नहीं मिलता है. एंड जो कपड़े हम पहन रहे हैं इट इज़ हैवी एंड यू समटाइम्स आई रियली गेट इरिटेटेड, बट हम ही दिख रहे हैं और मैं इतनी अच्छी लग रही हूँ, मुझे इतना पॉजिटिव रिव्यू आया है. सो आई एम वेरी हैप्पी विद एवरीथिंग दैट आई एम गेटिंग हियर. एंड वी, मैं तो बहुत ज़्यादा ही फूड इंसान हूँ. वैन वी आर शूटिंग इन बीकानेर तो वहाँ पे सब बोल रहे थे डाइट करो, बट कुछ नहीं, हम सिर्फ बिरयानी और लाल मांस खा रहे थे. एंड बहुत मज़ा आया. बीकानेर वॉज वेरी हॉट बट हम सब ऐसे पंखे में ऐसे ऐसे करके वी वर एंजॉइंग, इट वॉज फन. बहू बेगम इज सेट इन अ वेरी नवाबी बैकग्राउंड. प्यार और दोस्ती में कॉन्फ्लिक्ट की कहानी है एंड दैट इज़ द सेंट्रल प्रेमिस. मैं रज़िया का किरदार निभा रही हूँ. शी इज़ द बहू बेगम ऑफ भोपाल एंड शी इज़ फ्रॉम अ नवाबी बैकग्राउंड, रिस्पॉन्सिबल फॉर अ लॉट ऑफ पीपल, वेरी प्रोग्रेसिव माइंड सेट. लेकिन लाइफ में कुछ इवेंट्स होते हैं जिस वजह से जो भी वैल्यूज़ आर डियर टू हर वो बिखर जाते हैं और लाइफ किस तरह से रीबिल्ड करनी पड़ती है. ओके, इसी के साथ की अगर बात करिए तो रज़िया के किरदार की, जिस तरीके से आपने बात कही है, तो मतलब किस तरीके का किरदार होने वाला है एंड किस तरीके के किरदार में आप नज़र आने वाली हैं? अवार्ड दे रहे हैं.
हाँ, रजिया के बारे में तो बता दिया मैंने आपको। मतलब कि कैसे किस तरीके से ग्रोथ होगा कैरेक्टर का इस शो में, ये बताइए। एज आई सेड, शी इज़ अ वेरी प्रोग्रेसिव माइंडेड पर्सन, यू नो, विद वेरी डीप बिलीफ इन इक्वालिटी फॉर वुमेन एंड फॉरवर्ड थिंकिंग पर्सन, लेकिन लाइफ में यू नो कई हादसे होते हैं जिस वजह से लाइफ उनकी बिखर जाती है, एंड यू नो फिर लाइफ को रीबिल्ड करने में क्या चेंजेस आते हैं उनके कैरेक्टर में, उनकी आउटलुक में, दैट इज़ हर कैरेक्टर ग्राफ। आपका एक शो था यू नो जिसे बहुत लोगों ने पसंद किया था, तो उसकी याद कहीं ना कहीं आज हम लोगों को बहुत ज़्यादा आ रही है ना, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। आपने कितने मेमोरीज रिकलेक्ट की जब ये शूट कर रही थी? तो नॉट सो मच मेमोरीज, बट डेफिनेटली यू नो मैंने शो को हाँ कहने के बाद मुझे ध्यान में आया that there are similarities, and that is also something of great interest to me. At two points in a woman's life, you know, two alag stages of a woman's life may similar circumstances, so that is interesting for me to play. Yeah, also you know Prateek ji ne kaha ki aapne sirf 3 minute mein shayad se ye kirdar ke liye, I think Prateek ne thoda fast forward kar liya hai time ko is hisab se 3 minute to nahi lage the, kafi samay laga tha, but Prateek bahut hi sweet hai, is tarah se unhone persuade kiya you know to play this character. Yeah,